السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا سورہ آل عمران آیت نمبر 97۔ قابل احترام مصلیان کرام، اللہ رب العالمین کا بے حد شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہم تمام لوگوں کو اپنے گھر میں اکٹھا ہو کر کے دین اسلام کی باتیں سننے کی توفیق دی۔ یہ اللہ رب العالمین کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے، ورنہ آپ دیکھیں کتنے سارے لوگ ہیں جو ہوٹلوں پر بیٹھ کر کے یا دیگر جگہوں پر بیٹھ کر کے اپنا وقت ضائع کر رہے ہوں گے، لیکن ہم لوگ یہاں پر اکٹھا صرف ایک مقصد کے لیے ہوئے ہیں کہ دین کی کچھ باتیں سیکھ لیں اور اپنے گھر والوں کو سکھلا دیں۔ میرے بھائیوں، آج جس موضوع پر آپ سے کچھ دیر گفتگو کرنی ہے وہ ہے خطبہ حجۃ الوداع سے 10 اہم پیغامات۔ اس موضوع کے تحت جو پوائنٹس آپ کے سامنے پیش کروں گا، سب سے پہلے وہ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ نمبر 1، حجۃ الوداع وجہ تسمیہ۔ نمبر 2، حجۃ الوداع کا تاریخی پس منظر۔ نمبر 3، حجۃ الوداع میں پیش کیے گئے پیغامات کی اہمیت و افادیت۔ نمبر 4، خطبہ حجۃ الوداع میں پیش کی گئی تعلیمات، وہ تعلیمات کیا ہیں؟ 10 پوائنٹس وہ ہیں، ان میں سب سے پہلے نمبر پر امور جاہلیت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باطل قرار دیا، بطور خاص سودی نظام اور سسٹم کو۔ نمبر 2، عورتوں سے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی۔ نمبر 3، مسلمان کا جان و مال اور اس کی عزت و آبرو قابل احترام ہے۔ نمبر 4، حاملین سنت کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سرسبزی و شادابی کی دعا کی ہے۔ نمبر 5، تقوی ہی معیار فضیلت ہے۔ نمبر 6، اللہ کے رسول نے کہا میری موت کے بعد تم لوگ کافر مت ہو جانا۔ نمبر 7، 5 ایسی صفات جو صفات اگر کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائیں تو انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا۔ نمبر 8، کتاب اللہ پر عمل کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی۔ نمبر 9، وہ 3 چیزیں جن کے تعلق سے ایک مومن کا دل کبھی بھی خیانت نہیں کر سکتا ہے۔ نمبر 10، وارثین کے لیے وصیت جائز نہیں ہے۔ انہی پوائنٹس پر انشاءاللہ آپ سے گفتگو کی جائے گی۔ نمبر 1، حجۃ الوداع وجہ تسمیہ کیا ہے؟ ہم اور آپ جانتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صرف ایک حج کیے ہیں۔ کتنے حج کیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ اپنی زندگی میں صرف ایک حج کیے، اور یہی آپ کا پہلا حج تھا اور آخری حج تھا، الوداعی حج۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آخری حج تھا
इस वजह से, इस मुनासिबत से इसे क्या कहा जाता है, हज्जतुल वदा कहा जाता है। हज्जतुल वदा के और भी नाम हैं, जैसे बाज़ तारीख़ी किताबों में आपको इस हज को हज्जतुल इस्लाम के नाम से भी लिखा हुआ मिलेगा। इसी तरीके से हज्जतुल बलाग का भी नाम आपको बाज़ तारीख़ी किताबों में मिलेगा। हज्जतुल वदा का तारीख़ी पस मंज़र क्या है, इस हज का तारीख़ी पस मंज़र ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस मिशन की तकमील के लिए भेजा था, जो पैगाम दे करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा था, तकरीबन आपने वो सारे पैगामात इंसानों तक पूरी ईमानदारी के साथ पहुंचा दिया था। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज बिन जबल को जब एक दाई की हैसियत से रवाना करना चाहा, तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज बिन जबल से कहा था, 23 साल ज़िंदगी गुजारने के बाद में जो ज़िंदगी आपकी दौरे रिसालत के नाम से जानी जाती है, आपने कहा था ऐ मुआज अगले साल शायद कि तुम आओ लेकिन मुझसे मुलाकात तुम्हारी ना हो सके, मेरी कब्र के पास से तुम्हारा गुज़र होगा। ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का घर है मस्जिद नबवी, इसमें तुम नमाज अदा करोगे, यहाँ से तुम गुज़रोगे लेकिन तुम मुझे ना पा सकोगे। जब ये बात मुआद रदी अल्लाह ताला अन्हों ने रसूल अकरम से सुना तो वो रो पड़े। और रोते क्यों नहीं, कायनात का अजीम मुहसिन और इंसानियत का सबसे बड़ा खैरखा, जिसके दिल में इंसानों के साथ साथ जानवरों के ताल्लुक से भी शफ़क़त और मोहब्बत भरी हुई थी, अगर वो जाए तो उसकी जुदाईगी पर कौन सा ऐसा दिल है जो रोए ना, कौन सी ऐसी आँख है जो आंसू बहाए बिना रुक जाए। मुआज रोने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुआज रो मत, ये शैतान की तरफ से रोने धोने वाली चीज़ें, इस वजह से रोने से रुक जाओ। इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात फिर जा कर के हज्जतुल वदा में भी कही थी। हज्जतुल वदा में आपने कुल 3 खुतबात फरमाए थे, 3 या 4 तकरीरें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मकामात पर हज के अय्याम में की थी। उन्हीं सारी तकारीर को खुतबा हज्जतुल वदा के नाम से जाना जाता है। वहाँ पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा था, तकरीबन 1.5 लाख सहाबे किराम मौजूद थे, 1.5 लाख सहाबे किराम की मौजूदगी में तकरीबन आपने कहा था, ऐ मेरे सहाबा मुझसे हज के अहकामात सीख लो, हज किस तरीके से अदा करना है, हज के लिए क्या क्या चीज़ें वाजिब हैं ज़रूरी हैं, मेरे सहाबा तुम मुझसे सीख लो, क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि शायद अगले साल मैं हज ना कर सकूं। तो ये सारे इशारात थे कि आपको जिस पैगाम को लेकर के भेजा है अल्लाह ने, जिस मिशन के लिए अल्लाह ने आपको भेजा था, तकरीबन वो मिशन मुकम्मल हो चुका है और वो पूरी अमानत अल्लाह के रसूल ने इंसानों के सामने पूरी ईमानदारी के साथ पहुंचा दी है। तो ये इस हज का तारीखी पस मंज़र है। और इसी तरीके से इस हज में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुतबा दिया था वो खुतबा बड़ा ही अहम था। वो खुतबा
तारीखी खुतबा था, तारीखी तकरीर थी। इसी वजह से मुअर्रिखीन ने और मुहद्दिसीन ने अपनी अपनी किताबों में इस तकरीर को मुकम्मल तौर पर नकल करने की कोशिश की है। इस खुतबे की अहमियत ये है जो आपने हज के अय्याम में दिए थे कि अगर इस खुतबे के अंदर जो तालीमात ज़िक्र की गई हैं, जो पैगामात आपने इंसानों को दिए हैं, अगर सिर्फ़ यही पैगामात पूरी दुनिया के अंदर आलमी पैमाने पर नाफिस कर दिए जाएं, हर मुल्क और हर शहर के अंदर अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन पैगामात पर लोगों को अमल करने का हुक्म दे दिया जाए और हर फर्द अमल करने लग जाए, तो ऐसी शक्ल में माशरे के अंदर अमन व सुकून कायम हो जाए। जिस मुल्क में हम रह रहे हैं उस मुल्क में अमन व सुकून कायम हो जाए, और इसी तरीके से इंसान कुफ्र व शिर्क से पाक व साफ़ हो जाए, उसके पास साफ़ व सुथरा अकीदा हो जिसके अंदर शिर्क नहीं, बिदआत नहीं, खुराफात नहीं, फिक्री इन्हराफात नहीं, सारी चीज़ों से वो इंसान मुत्तबे सुन्नत होने की हैसियत से, खालिस मोमिन होने की हैसियत से वो अपनी ज़िंदगी गुजार करके इस दुनिया से रुखसत हो जाएगा। अल्लाह के रसूल के ये आखिरी पैगामात सिर्फ आखिरी पैगामात नहीं हैं, ये आपकी आखिरी वसीयतें हैं। और एक इंसान जब इस दुनिया से जा रहा हो उस वक्त जो बात करता है, जो गुफ्तगू करता है, जो नसीहत और वसीयत करता है, वो उसके नज़दीक सबसे कीमती और सबसे अहम नसीहतें होती हैं जिनकी वो अपने मानने वालों को कर रहा होता है। अब सवाल ये है मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कौन सी वसीयतें की थी अपनी उम्मतियों को, जिन पर अगर अमल कर लिया जाए तो ऐसी शक्ल में हमारी ज़िंदगी खालिस इस्लाम के साँचे में और इस्लामी रंग में रंग जाए। उन सारी चीज़ों का तذکرہ मुश्किल है, फिर भी बाज़ अहम चीज़ें आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के खुतबे में एक बात ये कही थी, नंबर एक, उमूरे जाहिलियत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैरों तले रगड़ दिया था, बतौर ख़ास सूदी निज़ाम को। आपने हज्जतुल विदा के मौके पर फरमाया, जाहिलियत का कोई भी दस्तूर, जाहिलियत का कोई भी निज़ाम, जाहिलियत का कोई भी मामला, चाहे उसका ताल्लुक ख़ानदान से हो, चाहे उसका ताल्लुक मईशत से हो, चाहे उसका ताल्लुक अकायद से हो, चाहे उसका ताल्लुक हमारी इबादतों से हो, चाहे उसका ताल्लुक ज़िंदगी के किसी भी शोबे से हो, सारी चीज़ों को मैं बातिल करार देता हूँ। उनकी कोई हैसियत नहीं है, उनकी कोई वक़ात नहीं है, इस वजह से कि रब का पैगाम अब तुम तक मुकम्मल तौर पर पहुँचाया जा चुका है। और बतौर ख़ास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाहिलियत के निज़ाम में से बदतरीन निज़ाम सूदी सिस्टम का ज़िक्र किया। ये सूदी निज़ाम उस दौर में भी ख़तरनाक था और आज भी यह निज़ाम इंसानियत के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक और तबाह कुन है। इस निज़ाम को जिस मुल्क ने भी अपनाया, जिस बैंक में ने भी अपनाया, कभी ना कभी वो बैंक टूट कर ख़त्म हो गया, वो मुल्क तबाह हो गया। इस निज़ाम के अंदर साफ तौर पर वाज़े होता है, मालदार तबका मालदार होते चला जाता है, गरीब तबका गरीब होते चले जाता है, गोया कि इस निज़ाम के अंदर
इंसानियत का कहीं ना कहीं खून पिया जाता है। इस वजह से अल्लाह के रसूल ने सूदी निज़ाम को बातिल करार दिया और सबसे पहले इसको ख़त्म करने की जो आपने शुरुआत की, अपने ख़ानदान, अपने चचा अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब से शुरू किया और कहा जो कुछ इनके पास सूद से मुताल्लिक है सबसे पहले मैं उसे अपने पैरों तले रगड़ता हूँ। आपने अपने ख़ानदान से इस वजह से शुरू किया था ताकि कल को कोई ये उंगली ना उठा सके, ये कह ना सके कि आपने सिर्फ ज़बान से कह दिया था, अमल करके नहीं दिखाया। नहीं, उसको ख़त्म करने की भी शुरुआत आपने वहीं पर अपने घराने से, अपने चचा अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब से शुरू किया ताकि लोगों को उभार सकें और लोग इस सूद से अपने दामन को मुकम्मल तौर पर पाक और साफ कर सकें। पर अफसोस है, जिस निज़ाम को, जिस सिस्टम को या जिन उमूर को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बातिल करार दिया था, आज बहुत सारे उमूर, आज बहुत सारे रस्म व रिवाज, आज बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे घरों में, हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में मौजूद हैं, हम उन्हें छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अरबाउन फी उम्मती मिन अमरिल जाहिलियत ला यतरुकूनहुन्ना, मेरी उम्मत में चार चीज़ें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक जाहिलियत से है, ये लोग छोड़ेंगे नहीं। हालांकि इन्हें उन चार चीज़ों को छोड़ देना चाहिए। नंबर एक, अल फ़ख्रु फिल अहसाब, अपने हसब व नसब पर फख्र करना, गुरूर करना, तकब्बुर करना कि मेरा नसब नामा सबसे ऊंचा है, मैं सबसे आला घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, उस पर फख्र करे एक मुसलमान। ये जाहिलियत की आदत है, ये जाहिलियत की सिफत है। एक मुसलमान के अंदर ये आदत कभी भी नहीं होनी चाहिए। वत्तअनु फिल अनसाब, नसब नामे पर तहन किया जाए, तेरा नसब नामा ऐसा है, तेरे घराने में ऐसे लोग पैदा हुए, तेरा नसब नामा सबसे नीचा है, समाज में इसको कोई वक़ात नहीं, इसकी कोई हैसियत नहीं। वल इस्तिस्का बिन नुजूम, और इसी तरीके से सितारों से बारिश तलब की जाए, और ऐसे ही वन नयाहा, तो जब किसी का इंतकाल हो जाए तो नौहा किया जाए, मातम करें, गिरेबान चाक करें, कपड़ों को फाड़ लिया जाए, अपने चेहरे को ज़मीन पर पटका जाए, ये सारी चीज़ें जाहिलियत की हैं, इस्लाम से इनका कोई ताल्लुक नहीं। मौत से कौन बचा है? इस दुनिया का सबसे अजीम इंसान, अल्लाह के यहाँ सबसे पसंदीदा शख्सियत, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी, जब मौत से ना बच सकी तो फिर कौन और है जो मौत से बच सके? मौत एक अटल हकीकत है। किसी का इंतकाल हो जाए उस पर हमें शोर शराबा नहीं मचाना है, किसी का इंतकाल हो जाए नौहा नहीं करना है। हमारी शरीयत कहती है हमारे किसी अजीज़ का इंतकाल हो जाए, आँखों से आंसू निकल जाए, शरीयत ने इसकी इजाज़त दी है, लेकिन शरीयत ने यह भी तलकीन किया है कि हम अपने अजीज़ के लिए इस्तिग़फ़ार करें, मग़फ़िरत की दुआ करें। अगर उसके ऊपर किसी का कोई हक है तो उसे अदा करने की कोशिश करें, पर शरीयत ने जिसका हुक्म दिया उसे हम नहीं करते, शरीयत ने जिससे रोका हम उन चीज़ों पर सबसे पहले अमल करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जाहिलियत की चीज़ों से महफूज रखे। दूसरी नसीहत,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज्जतुल विदा के मौके पर औरतों के ताल्लुक से थी, ख्वातीन के ताल्लुक से थी। आपने फरमाया था, औरतों के ताल्लुक से तुम अपने दिलों में अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ पैदा करना। वला हुन्ना अलैकुम रिज़्क़ुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिल मारूफ, और उन औरतों के हुकूक में से ये है कि तुम्हें उन्हें कपड़ा पहनाना है। तुम्हारी जिम्मेदारी है कि उनके खाने का मुकम्मल तौर पर इंतज़ाम करो। ये औरतें हैं, ये ख्वातीन हैं, इनकी पैदाइश किस शहर में होती है, इनकी परवरिश कौन करता है, इनकी तरबियत कौन करता है। कल को इनकी शादी हो जाती है, ब्याह दी जाती है, ये अपने मुशफिक बाप को छोड़ देती हैं, मुशफिक वालिदा को छोड़ देती है, अपने भाइयों को छोड़ देती है, अपने बहनों को छोड़ देती हैं, और तुम्हारी ज़ौजियत में दे दी जाती हैं, तुम्हारे हवाले कर दी जाती हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर अब वो तुम्हारी बीवी बन गई है तुम उन्हें तंग करो, परेशान करो, जुल्म करो, उन्हें मारो, उन्हें पीटो। हमेशा एक चीज़ याद रखो कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको उन पर हाकिम बनाया है, अल्लाह ने आपको उन पर हाकिम बनाया है, तो इसका मतलब ये नहीं है आप उन पर जुल्म करो, आप उन्हें परेशान करो, आप उनके हुकूक ना अदा करो। ये याद रखो कि वो एक औरत है, अगर उसके सिलसिले में ये चाहोगे कि उसे मुकम्मल तौर पर आप सीधा कर ले जाओ तो आप उसे तोड़ दोगे लेकिन उसे सीधा नहीं कर पाओगे। इसी वजह से अल्लाह के रसूल ने फरमाया, बहुत ज़्यादा सीधा करने की उसे कोशिश मत करना। औरतों के ताल्लुक से शौहर बीवी के मसाइल में बहुत सारी चीज़ों में एक शौहर को इग्नोर करने की आदत डालनी चाहिए, नज़रअंदाज करने की आदत डालें। अगर इग्नोर करेंगे तो वो धीरे धीरे सुधर जाएगी, लेकिन अगर आप एक्शन लेंगे, बात बात में लड़ेंगे तो इस रिश्ते के अंदर दरार पैदा होगा। और मुमकिन है एक वक्त ऐसा आ जाए, तलाक का मसला आ जाए, खुला का मसला आ जाए। आज बड़ा अजीब अलमिया है लोगों का, ना जाने क्या समझते हैं अपने आप को। बीवी से कुछ लड़ाई हो गई, ज़रा सी बात हुई, फौरन व्हाट्सएप पे लिख के भेज दिया, तलाक तलाक, मैं तुझे तलाक दे देता हूँ। ये शरीयत का मजाक है, ये दीन का मजाक है, ये हदीस रसूल का और किताबुल्लाह का साफ तौर पर मजाक है कि मामूली सी बात पर आप क्या करें, तलाक दे दें। भाई, इस दुनिया के अंदर कौन सा ऐसा शौहर है जो इस बात का दावा कर ले कि मेरी कभी अपनी बीवी से लड़ाई नहीं हुई है। अगर कोई कहता है तो वो इस दुनिया का झूठा इंसान होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी बीवियाँ थीं, आपके भी अपनी बीवियों से मसाइल हुए, लेकिन पूरी सीरत रसूल, पूरी ज़खीरे हदीस आप उलट करके देख लें, कभी अल्लाह के रसूल ने कभी बीवी को, इतनी सारी बीवियाँ थी, 11 बीवियाँ, कभी किसी को एक झापड़ मारा भी हो आपको कभी भी नहीं मिलेगा। इस वजह से इन ख्वातीन के ताल्लुक से एक शौहर को होशियार रहना चाहिए। इस बीवी की अजमत ये है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम ले अहलिही व अना खैरुकुम ले अहली, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतर है और मैं अपने अहल के लिए सबसे बेहतर हूँ। एक उसूल बतलाता हूँ, याद रखना, अगर ये पूरी दुनिया किसी इंसान के हवाले से ये कह दे, पूरी दुनिया मिलकर के कहे
कि इसके अखलाक बड़े उम्दा हैं, बड़े निराले हैं। हुस्न अखलाक का मुकम्मल तौर पर ये ढांचा है, तस्वीर है। लेकिन अगर बीवी कहती है नहीं इसके अखलाक सही नहीं है, तो किसकी बात मानी जाएगी? बीवी की बात मानी जाएगी। इस वजह से 24 घंटे आप देखें सबसे ज़्यादा इंसान का ताल्लुक किससे होता है? बीवी से होता है, बाहर के किसी शख्स से नहीं होता है। लेकिन इसी के बरक्स अगर पूरी दुनिया एक तरफ हो जाए और कह दे फलां शख्स के अखलाक सही और दुरुस्त नहीं है, लेकिन अगर बीवी ने स्टैंप लगा दिया है, मुहर लगा दिया है, नहीं इसके अखलाक सही है, तो दुनिया एक तरफ, दुनिया की बात नहीं मानी जाएगी, वही बात सही और दुरुस्त है जो बीवी ने कह दिया। और यही बात है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो बीवियाँ थी उन्होंने कही है। किसी मौके पर किसी ने कहा आपसे ज़्यादा अच्छे अखलाक वाला कोई नहीं। अम्मा आयशा से किसी ने पूछा, अम्मा आयशा ने साफ तौर पर कह दिया जिसे नबी के अखलाक देखने हो जाए पूरा कुरान पढ़ ले, जो कुछ कुरान के अंदर है वही सारी चीज़ें नबी की अखलाक है। तो बहरहाल औरतों के ताल्लुक से होशियार रहना चाहिए, दोनों लोगों को आपस में एक दूसरे से होशियार रहना चाहिए, ताकि ये रिश्ता सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, पूरे मोहब्बत और उल्फत के साथ ये ज़िंदगी गुजार सके। तीसरी नसीहत, आपने इंसानी जान व माल और इसी तरीके से इंसानियत की इज्जत व आबरू के ताल्लुक से की थी। आपने फरमाया था इन्न दिमाअकुम व अमवालकुम अलैकुम हरामुन का हुर्मत यौमिकुम हादा फी शहरिकुम हादा फी बलदिकुम हादा। ऐ लोगों सुन लो, ये तुम्हारे जान, ये तुम्हारे माल, ये तुम्हारे इज्जत व आबरू इसी तरीके से हुर्मत वाले हैं, ऐसे ही काबिल एहतराम है जिस तरीके से ज़िलहिज्जा का महीना हुर्मत वाला है, काबिल एहतराम है जिस तरीके से शहर मक्का हुर्मत वाला है, काबिल एहतराम है। हमारी शरीयत कभी इस बात की इजाज़त नहीं देती कि किसी की इज्जत पर डाका डाला जाए। हमारी शरीयत कभी इस बात की इजाज़त नहीं देती किसी का माल नाजायज़ तरीके से कब्ज़ा किया जाए। हमारी शरीयत कभी इस बात की इजाज़त नहीं देती कि हम किसी के जान पर हमला करें, इस वजह से कि इंसानियत के अमन व सुकून के लिए और बकाए अमन के लिए ये तीन चीज़ें असास की अहमियत रखती हैं। अगर किसी माशरे के अंदर इंसान की इज्जत महफूज हो, उसका जान महफूज हो, उसका माल महफूज हो, तो उस माशरे के अंदर अमन होगा, सुकून होगा। लेकिन अगर किसी मुल्क और किसी शहर और किसी सोसाइटी में इंसान की इज्जत ना महफूज हो, इंसान का माल महफूज ना हो, इंसान की जान महफूज ना हो, तो कभी भी वहाँ पर अमन व सुकून कायम नहीं हो सकता। और ये शरीयत का, ये आखिरी नबी मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ दस्तूर और उसूल है। हमारी शरीयत में इंसानी जान की तो इस कदर अहमियत है, अल्लाह ने फरमाया अगर किसी इंसान ने किसी इंसान को नाहक कत्ल किया, गोया कि उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया, और अगर किसी इंसान ने किसी इंसान की जान बचा ली, तो गोया कि उसने पूरी इंसानियत की जान बचा ली। मेरे भाइयों, औरतों के ताल्लुक से दो बातें छूट गई हैं, अभी जिक्र कर देता हूँ। जो लोग ये कहते हैं कि इस्लाम ने औरतों को कुछ हुकूक नहीं दिए, ज़रा वो आए और देखें, हज्जतुल विदा है, आखिरी हज है, नसीहत कर रहे हैं आप, वसीयत कर रहे हैं आप, और उन वसीयतों में औरत का भी जिक्र कर रहे हैं। अगर नबी मोहतरम के नज़दीक अगर दीन इस्लाम में औरत की कोई हैसियत नहीं होती,
अगर औरत का कोई वक़ार नहीं होता तो इस आखिरी हज में, इस आखिरी खुतबे में जिक्र करने की भी ज़रूरत नहीं होती। और ये भी याद रखें कि दीन इस्लाम ने औरत को जो हुकूक़ दिए, औरत को जो अजमत दी इस्लाम ने, दुनिया के किसी भी मज़हब ने नहीं दिया है। ये चैलेंज है और ये हमारा अकीदा भी है। नंबर चार, सुन्नत को आम करने वालों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआए खैर किया है। जो लोग हदीस रसूल पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, जो लोग नबी की बातों को ज़बान के ज़रिए से, कलम के ज़रिए से माशरे में आम करते हैं, चाहे किताबें लिख कर के, चाहे तकारीर कर कर के, अल्लाह के रसूल ने उनके लिए दुआ किया है। आपने फरमाया, नद्दरल्लाहु उमरान समिअ मिन्ना हदीसन फबल्लगहु गैरहु। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे शख्स के चेहरे को तरो ताज़ा रखे, हरा भरा रखे, जिसने मुझसे कोई हदीस सुनी, सुनने के बाद में उसे दूसरों तक पहुंचा दिया। कहां गए वो लोग जो ये कहते हैं दीन को समझने के लिए, शरई अहकामात पर अमल करने के लिए सुन्नत रसूल की ज़रूरत नहीं है, हमारे लिए सिर्फ क़ुरान काफ़ी है। अगर शरीयत को समझने के लिए, अकायद की इसलाह के लिए, एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए सुन्नत की ज़रूरत ना होती तो हज्जतुल वेदा के खुतबे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत को फ़रोग़ देने वालों के लिए दुआए खैर ना करते। मुअल्लिम इंसानियत दुआए खैर सुन्नत को फ़रोग़ देने वालों के लिए नहीं करते। और जो लोग इस तरह की बातें करते हैं उनसे मैं सिर्फ़ एक ही सवाल करता हूँ, सिर्फ़ एक रकात क़ुरान से अदा करके दिखला दो, हदीस रसूल का सहारा मत लो, सिर्फ़ क़ुरान उठाओ और उससे एक रकात सुन्नत, एक रकात नमाज अदा करके दिखला दो। अदा कर पाएंगे? नहीं अदा कर पाएंगे। हदीस रसूल का सहारा लेना ही पड़ेगा, इस वजह से कि दीन को समझने के लिए, शरीयत को समझने के लिए जितनी ज़रूरत किताबुल्लाह की है उतनी ही ज़रूरत सुन्नत रसूल की भी है। पांचवी बात, तकवा ही मेयारे फजीलत है। कोई ऊंचे ख़ानदान का है, कोई ऊंचे ओहदे का मालिक है ऊंचा, और इसी तरीके से किसी के पास बड़ी सी बड़ी डिग्री है, कोई बड़े पोस्ट पर फायज हो गया है, कुछ भी है उसके पास, अल्लाह के यहाँ मेयारे फजीलत मेरे भाइयों सिर्फ तकवा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरतुल हुजरात आयत नंबर 13 में, या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़िकरिन व उन्था व जअलनाकुम शुउबन व क़बाइला लितअरफु इन्न अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम। ये जो मुख्तलिफ़ कबीलों में तुम बटे हुए हो, मुख्तलिफ़ कबीलों के मुख्तलिफ़ नाम जो दे दिए गए हैं, ये इसलिए नहीं है कि जो जितने ऊंचे कबीले का होगा वो अल्लाह के यहाँ उतना ही ज़्यादा महबूब, चहेता और प्यारा होगा, नहीं, बल्कि अल्लाह के यहाँ चहेता बनने के लिए, महबूब और प्यारा बनने के लिए सिर्फ़ एक मेयार है और वो तकवा है। एक झोपड़ी में रहने वाला शख्स रोड के किनारे
पूरी जिंदगी बसर करने वाला शख्स है, लेकिन उसके दिलों में रब्बुल आलमीन का खौफ है, उसके सीने में रब्बुल आलमीन का डर मौजूद है। और इसी के मद्दे मुकाबिल एक शख्स वो है जो खूबसूरत बंगले में जिंदगी गुजार रहा है, जिंदगी के सारे वसाइल उस घर के अंदर, उस बंगले में, उस चार दीवारी में मौजूद हैं, लेकिन उसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं, रब का डर नहीं है, तो वो अपनी जायदाद की बुनियाद पर रब का चहेता और प्यारा नहीं हो सकता। इस वजह से मेरे भाइयों, कोशिश ये करो कि अपने दिल में ज़्यादा से ज़्यादा रब्बुल आलमीन का डर पैदा हो, तकवा वाला दिल बनाओ। जब हमारा दिल तकवा वाला दिल हो जाएगा तो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के चहेते और प्यारे बन जाएंगे। नंबर 6, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छठी वसीयत आपके सामने ये है। आपने फरमाया था, मेरी मौत के बाद तुम काफिर मत हो जाना। इसका मतलब ये है, ला तरजिऊ बादी कुफारा यदरिबु बादुकुम रिखाबा बादिन, कि ऐसा ना हो कि कल तुम जिस समाज में हो, जिस घर में हो, जिस खानदान में हो, अगर कभी इख्तलाफ पैदा हो जाए, कभी लड़ाई झगड़े हो जाए, इन इख्तलाफात का घरों के अंदर पैदा हो जाना कोई अम्रे अजीब नहीं, कोई ताज्जुब की बात नहीं है, ये एक फितरी चीज़ है। जहाँ चार बर्तन रखेंगे कुछ ना कुछ आवाज़ें उठेंगी, जहाँ चार लोग रहेंगे कुछ ना कुछ इख्तलाफात पैदा होंगे, लेकिन उन इख्तलाफात को इस कदर बढ़ा दिया जाए कि एक दूसरे के जाहिलियत के तहत हम क्या हो जाएं, खून के प्यासे हो जाएं, कत्ल करने पर आमादा हो जाएं। फिर अगर हम अपने भाई को कत्ल करेंगे, गोया कि हमने कुफ्रिया आमाल में से एक अमल का इर्तिकाब कर लिया। सेबाबुल मुस्लिम फसूकुन व क़िताल्हु कुफ्र, हमारी शरीयत कत्ल की नौबत आए दूर की बात, हमारी शरीयत गाली को भी फिस्को फजूर से ताबीर करती है। हमारी शरीयत में, हमारे मज़हब में तो किसी को गाली भी देने की इजाज़त नहीं है, चे जाए कि किसी का खून बहाया जाए, कत्ल किया जाए। अगर कभी इख्तलाफात हो जाए, उन्हें बैठ करके संजीदगी के साथ, सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ हमें हल कर लेना चाहिए। 7वीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत ये थी कि 5 सिफात मेरी उम्मत के लोगों अपने दिलों में पैदा कर लो। अगर इन 5 सिफात को पैदा कर लोगे, जन्नती बन जाओगे, जन्नत में चले जाओगे। सबसे पहली सिफत इत्तकुल्लाह रब्बकुम, ऐ मेरे सहाबा, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, तुम दुनिया के किसी भी कोने में रहना, चाहे बंद कमरे में हो, तन्हाई में हो, चौराहों पर हो, इज्तिमा में हो, भीड़ में हो, कहीं भी हो, हमेशा अल्लाह के डर को अपने सीने से जुदा मत होने देना। क्यों? इस वजह से जिस दिल में रब्बुल आलमीन का डर मौजूद होगा, उस दिल से कभी बिदअतें नहीं अंजाम पा सकती, उस दिल में कभी कुफ्रिया और शिरकिया आमाल परवान नहीं चढ़ सकते। जिस दिल में रब्बुल आलमीन का डर मौजूद होगा, वो दिल कभी रब्बुल आलमीन की नाफरमानी नहीं कर सकता। इसी वजह से कहा करता हूँ, दिल एक ही है, चाहो तो इसमें शैतान को बसा लो, चाहो तो इसमें रब्बुल आलमीन के डर को बसा लो। शैतान को बसाओगे तो रब के बागी बन जाओगे, रब्बुल आलमीन के डर को बसाओगे तो रब के चहेते और प्यारे बन जाओगे। ये हमारे ऊपर है। इसी तरीके से आपने फरमाया, वसल्लु खमसकुम, दूसरी सिफत ये है,
पांच वक्त की नमाज अदा करो, वसूमु शहरकुम और रमज़ान के रोज़े रखो, चौथी चीज़ वअद्दू ज़कात अमवालिकुम ज़कात अदा करो, और पांचवी चीज़ वअतीउ दा अमरिकुम तुम्हारे जो उमरा हैं, तुम्हारे जो हुक्काम हैं तुम उनकी इताअत करो। मुस्लिम ममालिक में अगर रह रहे हो तो तुम्हारे जो उमरा हैं, तुम्हारे जो हुक्काम हैं तुम उनकी इताअत करो। आठवीं वसीयत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर ये किया था, तरक्तु फीकुम मा लन तज़िल्लु बादहु इन इत्तसअतुम बिही किताबल्लाह। अगर तुम किताबुल्लाह को मजबूती से पकड़े रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। ये आपकी आठवीं वसीयत है जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। कुरान पर जब तक डटे रहोगे तब तक गुमराह नहीं होगे, लेकिन जो ही कुरान को छोड़ दोगे गुमराहियों में फंस जाओगे, भटक जाओगे। अब कोई आकर के ये कहे आपने आखिरी वसीयत में सुन्नत का जिक्र नहीं किया था, आपने आखिरी वसीयत में जिस तरीके से किताबुल्लाह को मजबूती से थामने के बाद की सुन्नत का आपने जिक्र नहीं किया, तो उसे याद रखना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिदून। जिक्र को हमने नाजिल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले हैं, और जिक्र से मुराद कुरान और हदीस दोनों हैं, सिर्फ कुरान नहीं है। इसी तरीके से कुरान कहता है, वमा आताकुमुर रसूलु फखुदू वमा नहाकुम अनहु फंतहु, जो कुछ रसूल तुम्हें दे उसे ले लो, जिससे मना करें उससे रुक जाओ। ये बात कहाँ है? कुरान में मौजूद है। कुरान पर अमल करोगे तो हदीस रसूल पर भी इंशाअल्लाह अमल हो जाएगा, लेकिन अगर सिर्फ ज़बान से दावा करोगे कुरान पर अमल करते हैं तो ये सिर्फ दावा है, बेबुनियाद है, और ये दावा झूठा है। नौवीं वसीयत आपकी थी, तीन उमूर ऐसे हैं जिनमें एक मोमिन का दिल कभी खयानत नहीं कर सकता। उनमें पहली चीज़ ये है, एक मोमिन जो भी इबादत करेगा रब्बुल आलमीन के रदामंदी के लिए करेगा, उसके यहाँ उसके दिल में उस इबादत के ताल्लुक से इखलास मौजूद होगा। दूसरी चीज़ ये कि अगर उसके उमरा हैं, उसके हुक्काम हैं, तो वो उसका दिल अपने उमरा और हुक्काम के ताल्लुक से खैर खाही पर मबनी होगा, उसका दिल खैर खाही वाला होगा। तीसरी चीज़, मुसलमान कभी जमात को छोड़ करके गिरोह बंदियों का शिकार नहीं होगा। मुसलमान अगर है, मोमिन अगर है, तो वो उसी जमात को लाजिम पकड़ेगा जो जमात सहाबे किराम के नक्शे कदम पर चल रही है, जो जमात मुहद्दिसीन एजाम और ताबईन एजाम के रास्ते का राही है। अगर मोमिन है तो कभी भी खालिस किताब व सुन्नत पर मबनी जमात को छोड़ नहीं सकता है। दसवीं और आखिरी वसीयत आपके सामने पेश करता हूँ। आपने फरमाया था कि जो लोग मीरास में जिन लोगों का हिस्सा मुतय्यन कर दिया गया है उनके लिए वसीयत करना जायज़ नहीं है। मसलन एक बाप है, उसके पास चार बेटे हैं, चारों बेटों का शरीयत ने हिस्सा मुतय्यन कर दिया है, बेटियां हैं उनका भी हिस्सा शरीयत ने मुतय्यन कर दिया है। अब कोई बाप ये चाहे कि मैं अपने फलां बेटे को अपनी प्रॉपर्टी में से कुछ वसीयत कर दूं, अपनी बेटी को
कुछ माल की वसीयत कर दूं तो ये जायज़ और दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जो लोग विरासत के हकदार हो रहे हैं उनके लिए वसीयत करना जायज़ और दुरुस्त नहीं है। इसी तरीके से अपने बाप के नाम को छोड़ करके कोई बेटा अपने नाम के साथ किसी दूसरे का नाम लगाए, किसी दूसरे शख्स की जानिब अपनी निस्बत करे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानत होती है, फरिश्तों की लानत होती है, पूरी इंसानियत की लानत होती है। इस वजह से अपने बाप की तरफ ही निस्बत एक बेटे पर करना वाजिब है, किसी और की तरफ करता है तो गुनाहे कबीरा का मुर्तकिब होता है। अल्लाह के रसूल ने हज्जतुल विदा के आखिरी खुतबे में फरमाया था लियुबल्लिग शाहिदो अलगाइबा, जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं वो मेरी बातों को उन लोगों तक पहुँचा दें जो लोग मौजूद नहीं हैं, किसी सबब से किसी उज्र की बुनियाद पर वो लोग हाजिर नहीं हो सके, क्योंकि ये इल्म एक अमानत है और इस अमानत को दूसरे लोगों तक पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है। तो ये कुछ वसीयतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज्जतुल वदा के मौके पर जो आपने की थी आपके सामने पेश किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है इलाहल आलमीन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन बातों पर तू हमें अमल करने की तौफीक दे। इलाहल आलमीन तू हम तमाम लोगों को किताब व सुन्नत की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे, और जब हमारा खातिमा हो तो ईमान पर हो, आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात जन्नत के हुसूल का सबब साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने, आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।